हाय दोस्तों, मैं पीकू और आप सबको मेरा पीकू पेट्स में स्वागत है। और मैं आशा करता हूं कि आप अपने पैरोट्स के साथ सही सलामत हो। तो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी साथ में प्रेस करें। जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, ये जो है हंडी आप देख रहे हैं, ये बाजार से हंडी का दुकान से आपको मिल जाएगी 30 से 40 रुपये में। तो पहले ऐसे गोल करके आपको कर लेना है, किसी भी चीज़ से डाई कर लेना है, फिर ठोकना है आपको, खिला या खिला से ठोकना है। कौन है? और फ्रेंड्स, ये जो है इसमें अच्छे से साइड सब जो है थोड़ा सा रफ कर देना है, ताकि पैरोट्स का पैर में अंदर घुसते टाइम तो ज़्यादा लगे ना। ठीक है। तो दोस्तों, अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। बाय एंड टेक केयर।